रहमतुल्लाहि व लह मौलाना इब्राहिम देवला साहब की आवाज़ में बहुत ही प्यारा बयान मुसलमान दीनदार नहीं होता हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करें जजाक दीन बनाने का सबसे आसान तरीका गरीब अमीर हाँ सब एक ही बात दुनिया से दीन बनाने का तरीका ये है कि हर काम में ये देखो कि मुझे अल्लाह ने इसमें क्या हुक्म दिया है फिर नबी ने उस हुक्म की पूरा करने का क्या तरीका बताया है और अपनी नीयत को सच्ची रखो लोगों को दिखाने के लिए नहीं दूसरी गरज के लिए नहीं आखिरत बनाने के लिए अल्लाह को राजी करने के ये तीन बातें जब हो जाएगी तो दुनिया दीन बन जाएगी इसलिए कहते हैं कि दीन सबसे ज्यादा आसान है जितने खैर के काम हैं वो सबसे ज्यादा आसान जितने शर के काम हैं वो सबसे ज्यादा मुश्किल ये अल्लाह की तरफ से कि जितने खैर के काम हैं वो आसान लेकिन जबकि उसका नफा नुकसान सामने हो और उस पर अमल करें, जिनके सामने उसका नफा नुकसान सामने हुआ वो इसी वजह से करते थे कि ये तो बहुत आसान है एक सहाबी नाबीना थे रिवायत में अपनी जगह बैठे रहते थे तो मांगने वाला साइल आया और उसने आवाज लगाई तो उन्होंने अपनी जगह से लेकर घर के आखिर तक एक दोरी बांध रखी थी वो दोरी के सहारे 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 बा जाकर उसको दिया था साइल को देने का हुक्म है उनके बेटों ने कहा आप नाबीना है हमको दे दीजिए हम ले आएंगे मकसद तो इसकी मदद करनी है आपको ठोकर लगेगी वतन क्या हो जाएगा तो उन्होंने बताया कि यह मसला नहीं है मसला ये है कि हमने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात सुनी है कि हाजतमन की हाजत अपनी जात से पूरी करना अपनी जात से उसको देना ये आदमी को बुरी मौत से बचाता है ये है बात कि किसी हाजतमंद की हाजत अपनी जात से इसलिए मैं इसकी हाजत अपनी जात से पूरी करना चाहता हूं हाँ। अगर जो तुम तो मददगार बनाओगे लेकिन ये काम मुझे अपनी जात के लिए करना है कि बुरी मौत से अल्लाह मुझको बचा रहा। ये है बात कि मुझको मेरे अमल पर क्या मिलेगा उसका क्या तरीका है फिर उसका क्या अंजाम है हाँ। इससे मेरे दोस्तों जरूरतें भी दीन बन जाती है और दीन के काम भी दीन बन जाते हैं मुसलमान दुनियादार नहीं होता मुसलमान दुनियादार नहीं होता काफिर दुनियादार होता है वो ये कहता है कि यही दुनिया है और क्या है खाना पिया और गए खत्म आगे क्या आगे कुछ नहीं है इन तुन दुनिया नमो तो बब ये दुनिया है खाएंगे पिएंगे भर जाएंगे आगे के आगे कुछ नहीं है ये काफिर कहता है क्यों वो आखिरत के बारे में अंधा है उसको नबी की रोशनी पहुंची नहीं है या पहुंची उसने ली नहीं है इसलिए वो यहां भी अंधा है और कयामत भी अंधा उठेगा मुसलमान दुनियादार नहीं होता मुसलमान तो दीनदार होता है वो अपनी दुनिया को दीन बना के फिर ले जाता है साथ ताजिर के साथ तिजारत का दीन जाएगा जमींदार के साथ जमींदारी का दीन जाएगा ताजिरों को तिजारत का दीन सिखाया है पहले जमाने में इन इन लोगों के लिए मुस्तकिल आते, आते थे आखिर वह के लिए आए तो मेरे भाई और को जिस तरह हमने मौलाना इब्राहिम साहब की आवाज़ में यह प्यारी कारगुज़ारी सुनी तो इससे हमें जो नतीजा खज होता है हम हमें इस पर अमल बना होना चाहिए और अपने दीन का काम करना चाहिए इसी में हमारी आखिरत की भलाई है हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और आइकन को क्लिक करें जजाकल्ला